आज सुबह मैं रेडी होकर निकल गई थी जिम के लिए और आज मैं जिम में बहुत खुश थी। और मैं क्यों खुश थी बताऊं? क्योंकि आज मैंने मारे थे 3-4 फुल पुशअप्स। देखो मैं नॉर्मली नी पुशअप्स मारती हूँ, बट आज मैंने ट्राई किया और मैंने 3-4 पुशअप्स मार भी लिया और ये मेरे लिए अचीवमेंट है सीरियसली। और मैं और ज़्यादा मारूंगी, अब मुझे और मोटिवेशन मिल रहा है। तो मैंने अपने चेस्ट का सारा एक्सरसाइज किया कंप्लीट। अब इतनी एक्सरसाइजेस करने के बाद भी आपको रुकना नहीं है, तो मैं आ गई थी ट्रेडमिल पे। 15 मिनट्स मैंने ट्रेडमिल पे अपना पसीना बहाया और फिर मैंने जिम किया कंप्लीट। देखो घर आके मैं बैठ गई थी काम पे और मैंने सोचा कि क्यों ना अपने डेस्क का पोजीशन जो है वो थोड़ा चेंज किया जाए ताकि मैं बाहर के नज़ारे एंजॉय कर सकूं। और उतने में होने लगी बारिश। और भाई बारिश इतनी हुई है ना कि देखो मेरा पूरा मोहल्ला जो है वो आधा डूब गया है, ऐसा हाल था पूरा हमारे एरिया का। और इतना ही नहीं, मेरी बालकनी में भी इतना पानी आ गया था। मैंने सारा पानी निकाला और मैं इसमें इतना थक गई थी, बट स्टिल मुझे काम करना था। और जैसे ही मेरा काम कंप्लीट हुआ मैंने किया अपने लैपटॉप को बंद और भाई मुझे इतना सुकून मिला है ना, अब मैं सोने जा सकती थी। एंड या दैट्स हाउ आई कॉल इट अ डे।